Jain students, so our next poem is Rain on the Roof. It's a very beautiful poem, and in the poem, the poet is recalling his memories when he listened the patter of rain जब बारिश आती है और you know everyone has their own memories of rain. हर किसी की अपनी अपनी memories होती हैं. कोई अपने childhood days को याद कर रहा होता है कि हम बारिश में कैसे नहाया करते थे. तो somebody in like to just sit ऑन द विंडो एंड टू रीड बुक्स. तो हर किसी की अपनी अपनी मेमोरीज होती है. पोइट भी अपनी मेमोरीज शेयर कर रहा है कि हाउ ही फील्स व्हेन इट रेन्स. Okay, when the sky is covered with dark clouds and it starts raining, have you ever listened to the patter of soft rain on the roof? What thoughts flashed? Sorry for this inconvenience. Okay, what thoughts flashed through your mind as you heard this melody of nature? उसने क्या कहा है, जब इतनी सुंदर आवाज़ जो रेन की जो होती है, जब आपकी छत पर वो गिर रही होती है और उसकी आवाज़ जब सुनते हो तो आपके दिमाग में क्या क्या मेमोरीज फ्लैश, मतलब क्या क्या फ्लैशेस स्टार्ट हो जाते हैं दिखने. रीड द पोएम टू फाइंड आउट व्हाट द पोएट ड्रीम्ड ऑफ वाइल लिसनिंग टू द रेन. अब यहाँ पर क्या है, हम पोएम में पढ़ने वाले हैं कि हमारा जो पोइट है जब वो बारिश की आवाज़ को सुनता है तो वो कौन से सपने देखना स्टार्ट कर देता है. व्हाट ही स्टार्ट ड्रीमिंग अबाउट. ओके. When the humid shadow hovers over all the starry sphere and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears. Okay, this is humid shadow का मतलब है clouds की बात कर रहे हैं. जब वो clouds होते हैं वो hover मतलब cover कर लेते हैं starry sphere पूरे, जहाँ पर पहले तारे दिखाई दे रहे थे अब वो clouds ने cover कर लिया है. And then the melancholy darkness, जो darkness होती है जो बहुत उदासीनता होती है जिसमें, वो क्या होती है, gently weep in rainy tears. वो मानो that rain is crying ऐसा लग रहा होता है. What a bliss, what a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. कितने आनंद की बात है, जैसे वो बारिश हो रही है तो अपने कॉटेज में बैठकर पिल्लो पर सर रख कर उस आवाज़ को सुनना, वो एक अपने आप में ही एक ब्लेसिंग है. एंड इट इज़ वेरी इंजॉयफुल. दिस इज़ व्हाट पोएट सेइंग. नाउ एवरी टिंकल ऑन द शिंगल्स, हर जो आवाज़ है टिप टिप की, जो हर छोटी आवाज़ है, शिंगल्स मतलब जो टाइल्स होती हैं छत पर, उस पर जो आ रही है, हैज़ एन इको इन द हार्ट, वो मेरे जो दिल में है वो गूंज रही है. And 1,000 dreamy fancies into busy being start, और बहुत सारी fantasies start हो गई हैं. मैं किसकी सपने की दुनिया में खो गया हूँ. And 1,000 recollections weave their air thread into woof, और मतलब imaginations नहीं होती, बहुत सारी रिकलेक्शन, मतलब ही इज़ रिकलेक्टिंग, पुरानी यादों को रिकलेक्ट कर रहा है और उनको क्या है, उन इमेजिनेशंस को पिरो रहा है. जैसे कि एक कपड़ा बुनते हैं वैसे ही वो उन इमेजिनेशंस को बुन रहा है. एंड आई वीव देयर एयर थ्रेड्स का मतलब होता है इमेजिनेशंस, ड्रीम्स इनटू वूफ मतलब फाइनली जो है एक आप उन ख्याली धागों को बुन रहे हैं. As I listen to the patter of the rain upon the roof, जैसे ही मैं क्या है उस आवाज़ को सुनता हूँ जब वो मेरी रूफ पर आती है. Now in memories come my mother. अब फाइनली, अच्छा पहले पैराग्राफ में वो बता रहा है कि जब बारिश आती है तो उसको कैसा फील होता है. ही फील वेरी डिलाइटेड टू हेयर दैट साउंड. सेकेंड पैराग्राफ में क्या कह रहे हैं कि एंड ही स्टार्ट वीविंग दोज थ्रेड ऑफ इमेजिनेशंस, उनको बुनना स्टार्ट कर देता है. बहुत सारी ड्रीमी फैंटेसीज आ रही होती हैं उसके दिमाग में, फ्लैशबैक्स चल रहे होते हैं. एंड फाइनली वो क्या कर रहा है, नाउ इन माई मेमोरी कम्स माई मदर, मेरी मेमोरी में फाइनली कौन आया है, उसकी मदर आई है. एज शी यूज्ड इन ईयर्स अगोन, जैसे कि वो पहले पास्ट में थी. इस लाइन का मतलब क्या है, दैट ही इज़ ग्रॉन अप नाउ एंड हिज मदर इज़ नो मोर विद हिम. उसकी जो मदर है उनकी डेथ हो चुकी है. टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स एरा शी लेफ्ट देम टिल द डॉन, और ताकि मैं अपनी मदर को याद कर सकूँ, वो जो मतलब बारिश जो आ रही है ना, वो क्या कह रहा है कि वो उसकी मदर की यादों के साथ आई है. एंड
वो मुझे छोड़कर चली गई है उन यादों के साथ कि मैं उनको याद कर सकूँ. शी लेफ्ट देम टिल द डॉन मतलब जब तक सुबह नहीं होती है, ही गोना बी विद दोज मेमोरीज, वो उन मेमोरीज के साथ रह सकता है. ओ आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी, और उसको अपनी मदर का जो लुक है वो याद आ रहा है कि वो कैसे दिखा करती थी, एंड हाउ ही यूज टू केयर फॉर हिम एंड ही यूज टू लव हिम. एज आई लिस्ट टू दिस रिफ्रेन, लिस्ट टू रिफ्रेन क्या होता है कि किसी चीज़ का बार बार रिपीट होना, किसी एक लाइन का. अगर सॉन्ग में, ये एक पोइटिक डिवाइस भी है, अगर सॉन्ग में एक लाइन जो बार बार रिपीट हो रही है दैट इज़ रिफ्रेन, या पोइट्री में बार बार रिपीट हो रही है, तो यहाँ पर रिफ्रेन का मतलब है दैट पैटरिंग साउंड ऑफ रेन, जो रेन की जो आवाज़ है जो बार बार आ रही है, विच इज़ प्लेस्ड अपॉन द शिंगल्स बाय द पैटर ऑफ द रेन. और वही वो जो उसकी जो मदर की जो मेमोरीज़ है वो हमेशा बार बार अपने साथ ले आती है, जैसे ही वो जब बारिश होती है, जब वो उस बारिश की बूंदों को अपनी छत के ऊपर महसूस करता है. So this is a poem that he is recalling his mother and the happy days of their past. I hope you like the poem and understand it. Still, again, I'm saying that if you face any problem, feel free to ask whenever you want to. Thank you. Have a good day.